अब कानपुर से उस नाम को बुलाने जा रहा हूं जिन्होंने इस कार्यक्रम का आगाज किया था सरस्वती वंदना से इस कार्यक्रम का प्रारंभ किया था अलका मिश्रा जी मैं बदायूं की धरती से डॉक्टर उमलेश अंगधार की चार पंक्तियां उधार लेता हूं और बड़ी बहन अलका मिश्रा जी का आह्वान करता हूं कि चांदनी रात फिर हो ना हो सुनिएगा हाँ चांदनी रात हो ना हो आपका साथ फिर हो ना हो रात रात्र हो ना हो आपका साथ फिर हो ना हो आज मन भी है मौसम भी है प्यार की बात फिर हो ना हो एक शेर से बात अपनी शुरू करती हूँ जहाँ पर जिस प्रांगण में हूँ उस प्रांगण के वयोवृद्ध लोगों को मैं उनका पहले आशीर्वाद ले लेना चाहती हूँ ताकि अगर मुझसे कोई त्रुटि हो जाए तो पहले ही वो क्षमा कर दें तो मैं अनुमति भी ले लेती ले ले हूँ कि मैं प्रेम पढ़ सकती हूँ या नहीं <laughs> अनुमति है चलिए चलिए बस हमारे अध्यक्ष महोदय की अनुमति मिल गई मेरे लिए काफ़ी है और उनकी अनुमति में सबकी अनुमति सम्मिलित मैं समझ रही हूँ एक शेर से बात शुरू करती हूँ <statistical giving download> कि मेरी नज़र में उसकी कोई शान नहीं है <goofykanimular> मेरी नज़र में उसकी कोई शान नहीं है मेरी नजर में उसकी कोई शान नहीं है जिस घर में बुज़ुर्गों का कोई मान नहीं है जिस घर में बुजुर्गों का कोई मान नहीं है बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप और आरोह जहाँ पर हम बैठे हैं मैं भी एक संस्था चलाती हूँ तो हमारा क्या मकसद होता है और क्या होना चाहिए चार पंक्तियाँ उस मकसद के नाम किसी की ख्वाहिशों को एक नया अंजाम हम दे दें किसी की ख्वाहिशों को एक नया अंजाम हम दे दें मिटाकर अपनी हस्ती को नया पैगाम हम दे दें नहीं बस सांस लेना ही हमें ज़िंदा बनाता है नहीं बस सांस लेना ही हमें जिंदा बनाता है किसी की मुस्कुराहट को नया आयाम हम दे दें किसी की मुस्कुराहट को बहुत शुक्रिया किसी की मुस्कुराहट को नया आयाम हम दे दें और एक शेर मैं ऊपर वाले को याद करते हुए कहती हूँ कि पत्थर समझ के राह से सबने हटा दिया पत्थर समझ के राह से सबने हटा दिया तूने तराश कर मुझे हीरा बना दिया तूने तराश कर मुझे हीरा बना दिया और एक मतलब और दो शेर उसी जमीन से पढ़ना चाहती हूँ आप बैठे हैं गुरु जी सुनेगा तेरा ही आसताना चाहती हूँ तेरा चाहती हूँ तेरा ही आसता चाहती हूँ यही धुनी रमाना चाहती हूँ यही धुनी रमाना चा ती हूँ और शेर हाजिर करती हूं है मेरी रूह एक गहरा समंदर है मेरी रूह एक गहरा समंदर सो खुद में डूब जाना चार तो खुद में डूब जाना चाहती हूँ और एक शेर बतौर ख़ास हाजिर करती हूँ वो हम सब की ज़िंदगी का वो शेर है सुनिएगा मेरी खाना बदोशी थक चुकी है मेरी खाना बदोशी थक चुकी है मेरे खाना बदोशी थक चुकी है कहीं कोई ठिकाना चाहती कहीं कोई ठिकाना चाहती आस्ताना चाहती बहुत शुक्रिया ऊपर वाले का आशीर्वाद मिला और आप सबका भी अब चार मिसरे में पढ़ना जरूरी समझती हूँ आज के माहौल के लिए कि अब किसी तौर मेरा मुल्क न तोड़ा जाए अब किसी तौर मेरा मुल्क न तोड़ा जाए आओ मिलजुल के इसे प्यार से जोड़ा जाए और अब मिलजुल के इसे प्यार से जोड़ा जाए फैसले इसके हमें रास ना आए अब तक फैसले इसके हमें रास ना आए अब तक अब कोई काम सियासत पे ना छोड़ा जाए बहुत शुक्रिया अब कोई काम सियासत पे ना छोड़ा जाए एक मतलब दो शेर हाजिर करती हूँ कि किसी के हिजर में मतलब हाजिर करती हूँ किसी के हिज्र में दिल की रवानी और होती है माने जुदाई किसी के हिज्र में दिल की रवानी और होती है मोहब्बत दर्द में पलकर सयानी और होती है बहुत शुक्रिया मोहब्बत दर्द में पलकर सयानी और होती है ये दौलत और शहरत से कभी हासिल नहीं होती ये दौलत और शहरत से कभी हासिल नहीं होती मोहब्बत से दिलों पर हुक्मरानी और होती है मोहब्बत से दिलों पर हुक्मरानी और होती है और एक शेर बतौर ख़ास के चमकते मुस्कुराते लोग दिखते तो हैं महफिल में चमकते मुस्कुराते लोग दिखते तो हैं महफिल में मगर पर्दे के पीछे की कहानी और होती है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आगा। चमक बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया चमकते मुस्कुराते लोग दिखते तो हैं महफिल में मगर पर्दे के पीछे की कहानी और होती है आइए अब जिसकी बात मुझे कहनी है प्रेम की बात तो मैं प्रेम पढ़ना शुरू करती हूँ और आप सबका तवज्जो तो चाहूँगी चार मिसरों से बात शुरू करती हूँ कि मुझे उससे कोई शिकवा नहीं है यह हम औरतों के मन की बात है कि मुझे उससे कोई शिकवा नहीं है बुरा है वो मगर इतना नहीं है कोई भी बात कह देता है सीधी कोई भी बात कह देता है सीधी वो कड़वा है मगर झूठा नहीं है बहुत शुक्रिया वो कड़वा है मगर झूठा नहीं है बात शुरू करती हूँ एक गज़ल के मतला हाजिर करती हूँ अगर मेरी बात आपको अच्छी लग रही मुझे पता है कि आपके चेहरे बता रहे हैं कि आपको मेरी बात पसंद आ रही है आप बेशक तालियाँ ना बजाएं पर वाह दा तो दे सकते हैं जी बहुत बहुत शुक्रिया मुझे पता लगना चाहिए कि मेरी बात आप तक पहुँच रही है शुरू करती हूँ मतलब हाजिर करती हूँ कि ज़माने को भले ही इश्क पागलपन सा लगता है मगर एक अजनबी मुझको मेरी धड़कन सा लगता है मगर एक अजनबी मुझको मेरी धड़कन सा लगता है और शेर हाज़िर करती हूँ कि महक अपनी लुटा देता है वो हरसू फ़जाओं में महक अपनी लुटा देता है वो हरसू फ़जाओं में मोहब्बत से भरा हो दिल तो वो चंदन सा लगता है बहुत शुक्रिया मोहब्बत से भरा हो दिल तो वो चंदन सा लगता है और शेर हाजिर करती हूँ कि ये मौसम का असर है ये मौसम का असर है या के फिर है इश्क का जादू ये मौसम का असर है या के फिर है इश्क का जादू वो रसमन हाल पूछे तो भी अपना पंसा लगता है बहुत शुक्रिया वो रस्मन हाल पूछे तो भी अपना पंसा लगता है और शेर हाजिर करती हूँ कि चुरा कर दिल मेरा मुझसे चुराने लग गया आँखें चुरा कर दिल मेरा मुझसे चुराने लग गया आँखें वो मेरी जान अब इस जान का दुश्मन सा लगता है <laughs> बहुत शुक्रिया चुरा कर दिल मेरा मुझसे चुराने लग गया आँखें चुरा कर दिल मेरा मुझसे चुराने लग गया आँखें वो मेरी जान अब इस जान का दुश्मन सा लगता है और शेर हाजिर करती हूँ बहुत मगरूर है ज़ालिम है पत्थर दिल भी है लेकिन बहुत मगरूर है जालिम है पत्थर दिल भी है लेकिन न जाने क्यों मेरे जीने का वो कारण सा लगता है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया न जाने क्यों मेरे जीने का वो कारण सा लगता है और आखिरी शेर जिस शेर की वजह से ये गज़ल हुई ये शेर मुझे लगता है बहुत ही प्यारा है बस थोड़े से लफ्ज़ हो सकता है मुश्किल हो तो मैं पहले ही बता देती हूँ वसल माने होता है मिलन और हिज्र माने होता है जुदाई तो सुनेगा इस शेर को कि किसी के वसल की बारिश की मुझ में है नमी इतनी किसी के वसल की बारिश की मुझ में है नमी इतनी कि अब तो हिजर भी मुझको किसी सावन सा लगता है आ. बहुत शुक्रिया आ, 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 आ. किसी के बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आ, आ, आ। किसी के वसल की बारिश की मुझ में है नमी इतनी कि अब तो हिजर भी मुझको किसी सावन सा लगता है बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा सुन रहे हैं ये गज़ल और सुनाती हूँ बहुत शुक्रिया मतलब हाजिर करती हूँ कि इसमें एक लफ्ज़ है कयाम कयाम मने ठहराओ के सफ़र है धूप का सफर है धूप का इसमें कयाम थोड़ी है सफर है धूप का इसमें कयाम थोड़ी है बला है इश्क ये बच्चों का काम थोड़ी आये है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया सफर है धूप का इसमें कयाम थोड़ी है बला है इश्क ये बच्चों का काम थोड़ी है और शेर हाजिर करती हूँ कर बहुत शुक्रिया <laughs> शेर हाजिर करती हूँ कि किसी को वसल है बोझिल वसल माने मिलन और फिराक माने जुदाई किसी को वसल है बोझिल कोई फिराक में खुश किसी को वसल है बोझिल कोई फिराक में खुश दिलों के खेल का कोई निज़ाम थोड़ी है निज़ाम माने व्यवस्था वो बिल्कुल चलता है अपनी तरह से कि दिलों के खेल का कोई निज़ाम थोड़ी है और अभी भी दिल में धड़कता है नाम उसका भी हमारे दिल में धड़कता है नाम उसका भी हमारे दिल में धड़कता है नाम उसका भी अभी शुरू है मोहब्बत तमाम थोड़ी है बहुत शुक्रिया अभी शुरू है मोहब्बत तमाम थोड़ी है और बतौर ख़ास शेर हाजिर करती हूँ कि जो अहल इश्क़ हैं यानि इश्क के रास्ते पर चलने वाले जो अहल इश्क़ हैं मंजिल का गम नहीं करते जो अहल इश्क़ हैं मंजिल का गम नहीं करते ये ख़ास लोगों का रास्ता है आम थोड़ी है बहुत शुक्रिया है। बहुत शुक्रिया कि जो है मंजिल का आगम नहीं करते ये खास लोगों का रास्ता है आम थोड़ी है और शेर हाजिर करती हूँ के बढ़ा जो दर्द तो कागज पे खुद उतर आया बढ़ा जो दर्द तो कागज पे खुद उतर आया समझ के सोच के लिखा कलाम थोड़ी है बहुत शुक्रिया समझ के सोच के लिखा बहुत शुक्रिया समझ के सोच के लिखा कलाम थोड़ी है और देखिए आप लोगों के लिए एक शेर पढ़ती हूँ तुम्हारी याद जो आई तो आ गए मिलने तुम्हारी याद जो आई तो आ गए मिलने वगरना तुमसे हमें कोई काम थोड़ी है बहुत थो शुक्रिया वगरना तुमसे हमें कोई काम थोड़ी है और एक शेर हाजिर करती हूँ इस गजल का आखिरी शेर के हम अपने मन की करेंगे भला लगे के बुरा हम अपने मन की करेंगे भला लगे के बुरा हमारा दिल है किसी का गुलाम थोड़ी है ना। ना। हम ना। ना। करेंगे, भला लगे के बुरा हमारा दिल है किसी का गुलाम थोड़ी है अच्छा अब चूंकि महफिल होली के लिए सजाई गई है तो मुझे लगता है हाँ होली के लिए अब की बार पहली बार एक गजल हो गई मुझे लगता है थोड़ा सा माहौल भी बदल जाएगा मैं वो पढ़ना चाहती हूँ आदेश चाहती सौरा थे, सौरा थे, सौरा थे। अब प्रेम मुझे इसलिए ज्यादा पढ़ना पड़ा क्योंकि सबके हिस्से का पढ़ना पड़ा कोई पढ़ नहीं रहा था <laughs> मुझे माफ कीजिएगा <laughs> तो अब ये सुनिएगा गलती ना किए गवारा होली में गलती ना किए गवारा होली में गलती ना किए गवारा होली में सबको दिया जवाब करा रहा होली में सबको दिया जवाब करा रहा होली में बहुत शुक्रिया और देखिए क्या होता है इसमें मैंने कुछ भी प्रयास करके नहीं लिखा है जो होली में मुझे नजर आया बस वही मैं शब्दों के रूप में उतारती चली गई क्या होता है कोई मले गुलाल कोई छुपता घूमे कोई मले गुलाल कोई छुपता घूमे कोई मले गुलाल कोई छुपता घूमे अरे मस्ती भरा कमाल नजारा होली में मस्ती भरा कमाल नजारा होली में गलती ना की गवारा होली में और क्या होता है देखेगा गालों पर जब रंग लगाना पाए तो गालों पर जब रंग लगाना पाए तो गालों पर जब रंग लगाना पाए तो पिचकारी कालिया सहारा होली में पिचकारी कालिया सहारा होली में पिचकारी कालिया सहारा होली में और क्या होता है देखेगा जिससे मिलने को दिल था बेचैन बहुत जिससे मिलने को दिल था बेचैन बहुत जिससे मिलने को दिल था बेचैन बहुत और छुप छुप उसको खूब निहारा होली में छुप छुप आ... उसको खूब निहारा होली में, आ... में गलती ना किए गवारा होली में और क्या होता है कि हमारे यहाँ एक कहावत है कि होली के दिन बाबा भी देवर लगते हैं तो जब बाबा देवर बनने का प्रयास करते हैं तब क्या होता है सुनिएगा कि बाबा के देवर बनने की कोशिश पर बाबा के देवर बनने की कोशिश पर बाबा के देवर बनने की कोशिश पर दादी ने उनको फटकारा होली में दादी ने उनको फटकारा होली में दादी ने उनको फटकारा होली में दादी ने और क्या होता है देखेगा कि ढोली ढोल बजाए सभी नाचें गाए ढोली ढोल बजाए सभी नाचें गाए ढोली ढोल बजाए सभी नाचें गाए तारा रा होली में तारा रा तारा रा रा होली में तारा रा रा तारा रा रा होली में और देखिएगा अगर होली में भंग का रंग ना हो तो होली अधूरी सी लगती है तब तो मैंने ये शेर कहा के धीरे, जैसे जैसे धीरे धीरे जैसे जैसे भंग चढ़ी धीरे धीरे जैसे जैसे भंग चढ़ी धीरे धीरे जैसे जैसे भंग चढ़ी अरे होश हो गए नौ दो ग्यारह होली में होश हो गए नौ दो ग्यारह तो तो होली होश हो गए नौ दो ग्यारह होली में होश हो गए नौ दो ग्यारह होली में और देखेगा जब भंग का रंग चढ़ता है तब क्या होता है होली के, हो के हुल्लड में डिसेंसी भूले होली के हुल्लड़ में डिसेंसी भूले होली के हुल्लड़ में डिसेंसी से भूले अरे हो गए सारे पुत नकारा होली में हो गए सारे पुत नकारा होली में गलती ना किए गवारा होली में अब तो ये थी होली की बात होली बीत गए रंग खेलिया उसके बाद का क्या दृश्य होता है देखेगा उबटन साबुन मल कर भी रंग छूटे ना उबटन साबुन मल कर भी रंग छूटे ना उबटन साबुन मल कर भी रंग छूटे ना अरे हर कोई बेहाल बेचारा होली में हर कोई बेहाल बेचारा होली में हर कोई और आखिरी शेर पढ़ के अपनी जगह लेती हूँ उसके बिना तो होली पूरी हो ही नहीं सकती सुनिएगा गुजिया पापड़ चिप्स संग होली मिलना गुजिया पापड़ चिप्स संग होली मिलना गुजिया पापड़ चिप्स संग होली आशीषों का खुला पिटारा होली में आशीषों का खुला पिटारा होली में गलती ना किए गवारा होली में सबको दिया जवाब करारा होली में बहुत बहुत धन्यवाद